तो चले यार, यहाँ पे आप लोगों से क्वेश्चन ये पूछा था कि आपके पास जो हर्ट साउंड होती हैं वो टोटल 4 होती हैं। अब ये आपके पास जो फर्स्ट टू है ना, ये तो ऑलमोस्ट जो है ना वो नॉर्मल ही होती हैं, फर्स्ट साउंड और जो आपकी सेकंड होती है। ये जो थर्ड और फोर्थ साउंड है ना, ये नॉर्मल भी होती है, लेकिन इसके अंदर आपके पास कुछ जो है ना वो एक्सेप्शंस भी आती है कि कुछ लोगों के अंदर, अगर लेट्स सपोज एक एज ग्रुप होगा कि अगर उस एज के अंदर ये आ रही है तो ये नॉर्मल है। अगर उस एज ग्रुप के अंदर नहीं आ रही, उससे थोड़ा हट किया, तो वो फिर आपके पास क्या होगा, एबनॉर्मल होगा। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि एस साउंड जो है ना वो आपकी कैसे प्रोड्यूस होती है। देन हम देखेंगे कि एस टू कैसे बनती है। तो लेट्स सपोज अब आपके पास ये जो है ना वो एक तरह से लेफ्ट एट्रियम है और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। मैं यहाँ पे आपको हर्ट की एक साइड का बताऊंगा, सेम आपका हर्ट की दूसरी साइड पे होगा। मतलब आपको ये पता होना चाहिए, जो एस साउंड है वो दो कंपोनेंट होते हैं। मतलब अगर मैंने हर्ट साउंड को अस्कल्टेट करना है, तो वो जो साउंड प्रोड्यूस होगी वो दो कंपोनेंट से प्रोड्यूस होगी। वो दो कंपोनेंट कौन से होंगे? एक तो माइटल वेल्व होगा, एक आपका ट्राइकस्पिड वेल्व होगा। अब जब ये दोनों वेल्व क्लोज होते हैं ना, तो ये जब आप साउंड सुनते हो, तो ये दोनों वेल्व एट अ सेम टाइम क्लोज होंगे, और जब आप इनको स्कल्टेट करेंगे तो आपको साउंड एक ही सुनाई देगी। तो ये आप लोगों ने इसके अंदर चीज याद रखनी है कि जो माइटल और ट्राइकस्पिड वेल्व है, जब ये क्लोज होते हैं, तो जब क्लोज होने के दौरान इनकी जो साउंड प्रोड्यूस होगी वो इतनी क्लोज होती है कि हमें वो एज अ सिंगल साउंड जो है ना वो सुनाई देती है, और उसको क्या बोलते होते हैं, लब। अब हमने ये देखना है कि ये जो एस वन साउंड है ये कैसे प्रोड्यूस होती है। अब आप लोगों को मैंने अभी पीछे ये बताया था कि जब कार्डिक साइकिल होता है, कार्डिक साइकिल के अंदर आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन होता है। मतलब ये कि इस फेज में क्या होगा, आयोटिक वेल्व आपका क्लोज होगा, लेकिन जो माइट्रल वेल्व है ना वो ओपन होता है। अब इस दौरान क्या होगा, जब आपके वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर आहिस्ता आहिस्ता बनना शुरू होता है, तो वेंट्रिकल के अंदर जब प्रेशर बनेगा तो जाहिर बात है ये ब्लड यहाँ से पीछे जाने की भी कोशिश करेगा और यहाँ से वो आगे जाने की कोशिश करेगा। अब इस दौरान होता क्या है कि अयोटा के अंदर प्रेशर ज्यादा होता है, जिसकी वजह से अयोटिक वेल्व आपका ओपन नहीं होता। लेकिन आइसो वॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन के अंदर क्या होता है, जो आपका लेफ्ट एट्रियम का प्रेशर होता है वो कम होता है। तो आपका जो ब्लड होगा वो बैकवर्ड जाने की कोशिश करेगा जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। तो जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ये ब्लड जाके पीछे माइटल वेल्व के कसब्स को हिट करेगा। तो जब ये ब्लड पीछे जाके इन वेल्व्स को हिट करेगा, आपका ये वेल्व क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। तो उससे फिर आपके पास कौन सी साउंड आएगी, एस वन आएगी। और एस वन के अंदर अगर ये माइटल वेल्व है तो आपको माइटल एरिया पे सुनाई देगी। अगर वो आपका ट्राइकस्पिड वेल्व है तो आपको ट्राइकस्पिड जो है ना वो साउंड सुनाई देगी। तो ये आप लोगों ने याद रखना है कि आपके पास जो एस वन है वो किस तरह प्रोड्यूस होती है। सबसे पहले आपने याद रखना है कि हमेशा अगर आपने इन साउंड्स को याद रखना है तो आप कार्डिक साइकिल को जेन में रखो। कार्डिक साइकिल में मैंने आपको बताया आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन होता है, ये आपका फर्स्ट फेज होता है। इस फेज में आपके दो वेल्व आते हैं, एक अयोटिक वेल्व आता है और एक माइट्रल वेल्व आता है। इस फेज के अंदर क्या होता है, जब लेट्स सपोज आपके वेंट्रिकल बिल्कुल रिलैक्स पड़े, अब जब वेंट्रिकल रिलैक्स होता है ना तो आपका अयोटिक वेल्व क्लोज होता है, माइट्रल वेल्व ओपन होता है। क्यों? क्योंकि वेंट्रिकल अगर रिलैक्स है तो ब्लड सारा का सारा आपका एट्रियम से कहाँ पे आ रहा है, वेंट्रिकल के अंदर आ रहा है। तो इसीलिए माइट्रल वेल्व ओपन होगा। लेकिन वो ब्लड इतना ज्यादा आ जाता है कि वेंट्रिकल को अब क्या करना है, उस ब्लड को आगे फेंकना है। तो उस दौरान फिर क्या करेगा, वेंट्रिकल अपने अंदर प्रेशर जनरेट करेगा। अब वो जो प्रेशर होगा वो एट्री जो आपका अयोटा है उससे कम होगा, लेकिन माइट्रल जो आपका पीछे पड़ा हुआ है एट्रियम उससे ज्यादा होगा। तो उस दौरान वेंट्रिकल से ब्लड जाएगा पीछे की तरफ, एट्रियम की तरफ। तो वो ब्लड जब पीछे की तरफ जाएगा तो वो आपके माइट्रल वेल्व्स को हिट करेगा, जिसकी वजह से ये जो माइट्रल कस्प होंगे ये क्लोज हो जाएंगे। और जब माइट्रल वेल्व क्लोज होगा तो आपके पास एस वन साउंड प्रोड्यूस होगी। और इसी तरह आगे अयोटिक वेल्व आपका क्लोज ही रहता है जब तक आपके पास वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर ज्यादा नहीं हो जाएगा। तो ये आपके पास है एस वन साउंड। उसके बाद आपके पास आती है एस टू साउंड। अब देखें एस टू साउंड के लिए अगेन मैंने आपको पीछे बताया, आपके पास फेज होता है आइसो वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन। अब इस फेज के अंदर क्या होता है, सबसे पहले आप सिंपल जो है ना वो वेल्व्स को देखो कि कौन सा वेल्व आपके पास ओपन होगा कौन सा क्लोज होगा।
आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन के अंदर माइट्रल और अयोटिक वेल्व आएंगे। अब माइट्रल वेल्व का आपका टोटली क्लोज होता है इस दौरान। मसला आता है अयोटिक वेल्व का। अब देखें, जब वेंट्रिकल ने ब्लड को आगे फेंका था अयोटा के अंदर, तो अयोटा के अंदर क्या हो गया था, प्रेशर ज्यादा हो गया था। अब जब मैंने आपको पीछे यही रूल बताया कि जो ब्लड होता है ना वो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ आता है। तो जब वेंट्रिकल ने इजेक्ट करके अपना सारा ब्लड अयोटा को दिया, तो अयोटा में प्रेशर ज्यादा हुआ, वेंट्रिकल में प्रेशर कम हो गया। तो जब अयोटा में प्रेशर ज्यादा हुआ, ब्लड ने क्या सोचा कि अब मैं भाई पीछे की तरफ जाता हूँ। जब ब्लड पीछे की तरफ आने की कोशिश करेगा, तो वो अयोटिक वेल्व को हिट करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, ये अयोटिक वेल्व आपका क्लोज हो जाएगा। और ये अगर लेफ्ट साइड पे तो अयोटिक वेल्व है, अगर वो राइट साइड पे है तो वो आपका पल्मोनरी वेल्व है। तो जब ये वेल्व क्लोज होंगे तो आपके पास कौन सी साउंड आएगी, S3 साउंड आएगी, सॉरी S2 साउंड आएगी। तो ये आप लोगों ने इसके अंदर याद रखना है कि S1 साउंड कब होती है, S2 साउंड कब होती है। और हमेशा आपके जो हर्ट साउंड्स हैं, स्पेशली S1 और S2, ये जब भी आपके पास वेल्व क्लोज होता है तब आती है। कभी भी नॉर्मल हेल्दी पर्सन के अंदर ये साउंड्स वेल्व जब ओपन होता है तब नहीं आएंगे। मतलब ये नहीं सोचना कि माइटल वेल्व और ट्राइकस्पिड वेल्व ओपन होगा तो S1 साउंड आएगी, वो फिर एक एबनॉर्मल चीज है। S1 साउंड कब आएगी, जब माइटल और ट्राइकस्पिड वेल्व क्लोज होंगे। S2 साउंड कब आएगी, जब आपके पास अयोटिक और पल्मोनरी वेल्व क्लोज होंगे। और इनको समझने के लिए आप हार्ट के इन दो साइकिल्स को जेन में रखें कि आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन के अंदर S1 आएगा, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन के अंदर आपका S2 आएगा। तो ये आप लोगों की थी S1 और S2, जो कि हर पर्सन के अंदर ये एक तरह से नॉर्मल होती है। अब आगे